गुड मॉर्निंग दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। कितने सारी गाड़ियाँ दोस्तों, देखो कितने सारी गाड़ियाँ। वाह दोस्तों, देखो कितने सारी गाड़ियाँ। देखो पुलिस का हेलीकॉप्टर। वाह देखो डोरेमोन। वाह वाह डोनाल्ड डक, हाथी मामा। वाह दोस्तों, देखो कितनी प्यारी साइकिल। वाह पर्पल कलर का बैग। देखो कितनी प्यारी साइकिल दिख रही है। देखो दोस्तों सुपर हीरो, कितने प्यारे प्यारे सुपर हीरो। पहला वाला गंदा मैन, दूसरा ऑरेंज मैन, तीसरा ग्रीन मैन, चौथा पर्पल मैन। वो देखो ट्रक के ऊपर से आ रहे हैं। ट्रक में जो आदमी बैठा वो हंस रहा है। देखो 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 कितने प्यारे प्यारे गाड़ियां हैं। जेसीबी है, ट्रक है, डंपर है। देखो पीछे ट्रेन है, ट्रेन हंस रही है। वाह दोस्तों, कितने प्यारी प्यारी गाड़ियां हैं। देखो ट्रक, ये रेसिंग कार है। देखो ये स्कूल बस है, टैक्सी है। देखो तीनों कैसे हंस रहे कार। और देखो दोस्तों, इतने प्यारे प्यारे गाड़ियां देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। हम इन गाड़ियों के साथ खेलेंगे दोस्तों, हर रोज खेलेंगे। आप भी मेरे साथ खेलना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। देखो दोस्तों एनिमल का ट्रक, देखो हंसते हंसते आ रहा है एनिमल का ट्रक। ये देखो रेसिंग गाड़ी है दोस्तों, देखो कितने प्यारे प्यारे है। वाओ दोस्तों, ये देखो दोस्तों पुलिस का हेलीकॉप्टर है, कितना प्यारा है। देखो दोस्तों कितना प्यारा एरोप्लेन है, हंसते हंसते आ रहा है। वाह दोस्तों कितना प्यारा रोबोट है। वाह ये देखो दोस्तों, ये मेरा घर है। उस घर में अगर आप आना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। उस घर में कितने प्यारे प्यारे एनिमल्स है, देखो दोस्तों। वाह ये देखो दोस्तों बंदर मामा, वो देखो जिराफ, वो देखो शेर, वो देखो पंछी, डायनासोर, डायनासोर के अंडे। दोस्तों अगर ऐसे एनिमल को हर रोज देखना है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो।